आपको भी करना है अपने घर को प्रोटेक्ट। ऐसे चोरों से बचाना चाहते हो तो आपको जरूरत है अलार्म लॉक की। फटाफट से आपको दिखाते हैं कैसे वर्क करता है। तो जैसे कि वीडियो में आपने देखा, ये है वो अलार्म लॉक जो सेव करेगा, प्रोटेक्ट करेगा आपके घर को। आपको करना क्या है, सिर्फ इसको ऐसे घुमा के लगा देना है और अलार्म इसका एक्टिवेट कर देना है और चाबी को रख लेना पॉकेट में। और कोई भी टच करेगा, आपने वीडियो में डेमो देखा, इसका अलार्म बजता है बहुत तेजी से। ये आपको मिलेगा हमारे पास से सिर्फ और सिर्फ 480 रुपए में। ऑल इंडिया डिलीवरी बिल्कुल फ्री होती है इसमें। तो कहीं से भी आप बेफिक्र होकर ऑर्डर बुक करिए। स्क्रीन पे नंबर है, खाली व्हाट्सएप पे मैसेज डाल दिए और बुक कर लीजिए।